बताऊंगी। आपने पिक्चर को देखकर बताना है सहज, आपने पिक्चर को देखकर बताना है कि कौन सी पिक्चर में कौन सा मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आ रहा है। हाथ नीचे करो। ये देखो ध्यान से, सामने किसकी पिक्चर है? कार। किस किस बच्चे के घर में कार है? ओके। कार, चार पहिए होते हैं कार के, हमारे घरों में रखते हैं इसे, जब हमने कहीं जाना होता है यूज करते हैं। ये क्या है बच्चे? ट्रैक्टर। ट्रैक्टर किसके घर में होता है? जो आपके घर में? ओके ओके। किसान के घर में होते हैं, जो खेती करते हैं ना, खेती, उसके घर में ट्रैक्टर होता है। ट्रैक्टर की यूजेस वो ही करते हैं खेत को जोतने के लिए। ये क्या है बच्चे? बस के चार पहिए होते हैं, ये गांव में भी आती हैं और शहरों में भी चलती हैं। इसमें बैठकर हम, जैसे कुलारा से समाना जाना है तो हम बस में बैठकर जाएंगे। अगर आपने नानी के घर जाते हैं ना बस में बैठकर, कौन कौन बच्चा बुआ के घर में भी बस में बैठकर जाता है? वेरी गुड। ये क्या है? मोटरसाइकिल। किस किस बच्चे के घर में है मोटरसाइकिल? आपके घर में है? आपको पापा आपको कई बार मोटरसाइकिल पर बिठाकर स्कूल छोड़ने आते हैं? आप नानी और बुआ के घर में मोटरसाइकिल पर भी चले जाते हो? अगर कहीं घूमने जाना है तो भी मोटरसाइकिल पर जाते हो? ये क्या है? स्कूटर। ये पुराने समय में लोग बरतते थे, लेकिन अब कम लोगों के पास है। सबसे पहले लोगों ने स्कूटर खरीदना शुरू किया था, ये यूज करते थे। ये क्या है बच्चे? वैन। स्कूल के बच्चे इसमें बैठकर स्कूल में आते हैं, इसमें बैठकर टीचर्स भी आते हैं। स्कूल में जो पढ़ाते हैं ना टीचर्स, वो भी इसमें बैठकर आते हैं। आप जैसे बच्चे जो दूर से आते हैं, ज्यादा दूर से आते हैं, वो वैन में बैठकर स्कूल आते हैं। अब मैं आपसे पूछूंगी, एक बच्चा बताएगा कि कौन सा यातायात का साधन कौन सा है? जसप्रीति, ये क्या है? वेरी गुड। हरी सिंह, ये क्या है? क्या? बस। ये क्या है? ट्रैक्टर। ये क्या है बच्चे? गड्ढे नहीं कहना बच्चे, कार। ये क्या है? और ये क्या है अरमान? वैन। क्या है ये? वेरी गुड। और ये क्या है? स्कूटर। और ये बताओ मुझे क्या है? किश्ती। इसको हम बोलते हैं शिप। कहाँ पे चलती है ये? पानी में। कहाँ पे? ओके बच्चे। और ये क्या है? प्रिया, ये क्या है बच्चे? ऊंची बोलो। कार। क्या ये? कार। और ये क्या प्रिया? ये बताओ क्या है? ये वाला, ये प्रिया बताएगी। ऊंची बोलो। वेरी गुड। मोटरसाइकिल। ये क्या बच्चे? रेलगाड़ी। क्या है ये? और ये क्या है? ध्यान से देखना। ये वाला क्या है? मोटर बोट। क्या है ये बच्चे? क्या है? और ये क्या है? हेलीकॉप्टर। कहाँ पर चलता है ये? आसमान में। कहाँ पे? और ये क्या है? एरोप्लेन। जहाज। क्या है बच्चे? जहाज। एरोप्लेन। ये भी कहाँ चलता
बच्चों